हेलो फ्रेंड्स, बचत किचन रेसिपी में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में आपको कढ़ा बनाना बताऊंगी, जिसे बनाना बहुत आसान है और कढ़ा उतना ही असरदार। तो वीडियो को ध्यान से देखिए और कढ़ा बनाकर खुद भी पीजिए और अपने फैमिली को भी पिलाइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। हमें चाहिए अजवाइन, काली मिर्च, दालचीनी और लौंग, थोड़ी सी अदरक। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है जिसमें आपको अदरक खाना मना है तो आप अदरक के बिना भी बना सकते हैं। फिर जितना मीठा करना है उसके अनुसार गुड़ ले लीजिए और ये ओखली जिसमें लौंग, काली मिर्च और दालचीनी को अच्छे से कूट लूंगी, जिससे इसका अर्क अच्छे से निकल सके। मैं अभी स्टोर करने के लिए बना रही हूँ, ताकि रोज पीने के लिए इतनी मेहनत ना करना पड़े। एक बार में ही बनाकर किसी डब्बे में स्टोर कर लूंगी। अब इसे अजवाइन के साथ मिक्स कर लूंगी और ये स्टोर करने के लिए रेडी है। जितना मीठा पसंद हो, कूटा हुआ अदरक आपको मना है तो इसके बिना ही बनाएं। मुझे इसे 2 कप बनाना है तो इसमें 3 कप पानी डाल लूंगी, ताकि बॉयल होकर 2 कप आ जाए। फिर इसमें इन सबको मिलाकर अच्छे से 5 मिनट तक बॉयल कर लें। बस आपका काढ़ा रेडी हो जाएगा। इस रेसिपी को आप जरूर ट्राई करें और अपने फैमिली में जरूर शेयर करें, जिससे सभी स्वस्थ और फिट रहें।